दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और ये जो वीडियो है कीबोर्ड के ऊपर है, जो कि एक गेमिंग कीबोर्ड है, बजट गेमिंग कीबोर्ड है। और मैं आपको इसके बारे में सभी चीज़ें बताने वाला हूँ। यहाँ पर अनबॉक्सिंग होगी, इसका मैं थोड़ा सा रिव्यू देने वाला हूँ क्योंकि मैंने पहले भी यूज़ किया है इसको थोड़ा सा। इसके अलावा आपको इसके सारे फीचर बताने वाला हूँ और जो भी चीज़ें आपको इसके अंदर मिलती हैं। जल्दी से अनबॉक्स करते हैं पहले से। तो यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं, ये हमारा एक पैकेट है जो कि बड़ी अच्छी पैकेजिंग के अंदर ये आया है। प्लस अगर आपको यहाँ पर दिख रहा हो, यहाँ पर एक स्टिकर भी है जिस पे ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर आपको इसे अनबॉक्स करते टाइम इसकी वीडियो बनानी है, अनकट वीडियो बनानी है। ठीक है, अभी वो इसलिए क्योंकि वो इनकी इसमें चीज़ें लिखी है, वारंटी रिलेटेड चीज़ें हैं। तो मतलब आपको कुछ खाली तो नहीं मिला है, कोई डिफेक्टिव तो नहीं मिला, वो सब चीज़ों को रिलेटेड। तो यहाँ पर पहले से ओपन कर लेते हैं और हमारे पास हमारा नाइफ है। पैकेजिंग के 10 में से 10 नंबर मिलेंगे कि आपका जो पैकेट है वो सिक्योरली पहुंच जाए। ये कुछ बिल और डॉक्यूमेंटेशन साइड में रखो, ठीक है। और इसका जो भी बेस्ट बाय लिंक होगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, ठीक है। मैंने तो काफ़ी पहले मंगवाया था ये। तो जैसा आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह कीबोर्ड है और यूजुअली इसकी जो प्राइस होती है वो 2000 के आसपास ही रहती है, यानी कि 2200, 2300, 2000 मतलब इतनी रहती है। नीचे तो मैंने कम ही देखी है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस तरह कुछ बॉक्स है यहाँ पर, ये इस पे लिखा है, ठीक है, फायरफ्लाई। और ये जो कीबोर्ड है काफ़ी ज़्यादा मतलब फेमस हुआ, इसी वजह से काफ़ी आउट ऑफ स्टॉक भी रहता है ये। तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। प्लस मैं इसके वेट से बता सकता हूँ, काफ़ी हैवी है ये सच में, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है वो चीज़। आप देख सकते हैं इसके एक्चुअल इमेजेस दिए हैं यहाँ पर, क्योंकि ये फुल RGB है, यानी कि हर एक की के नीचे आपको RGB लाइट मिलती है, वो एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हैं मैकेनिकल ब्लू स्विच यहाँ पर आपको दिए गए हैं। ब्लू स्विच अगर किसी को नहीं पता है तो यहाँ पर 3 तरह के स्विच होते हैं, मतलब मेनली 3 होते हैं, होते तो और भी हैं, ठीक है। यहाँ पर ग्रे होता है और यहाँ पर रेड होते हैं और यहाँ पर ब्लू होते हैं। तो जो ब्लू होता है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टैक्टाइल फील के लिए होता है और काफ़ी ज़्यादा आवाज़ करता है। बाकी 2 हैं, एक में एक कॉम्बिनेशन होता है, एक साइलेंट होता है पर टैक्टाइल फील के लिए, ठीक है। तो इस तरह का कुछ आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर RGB लाइटिंग इफेक्ट्स है, ऑल की एंटी घोस्टिंग मिल जाती है। अभी देखिए ऑल की एंटी घोस्टिंग क्या है, क्विकली बताऊंगा। एंटी घोस्टिंग क्या होती है कि आपने देखा होगा हमारा जो नॉर्मल कीबोर्ड है, मेम्ब्रेन कीबोर्ड होता है, उसके अंदर अगर हम लोग एक से ज़्यादा की दबाते हैं, एक साथ चल जाएगा। पर अगर मान लो 10 या 20 की एक साथ दबाना चाह रहे हैं, हाथ ऐसे रख रहे हैं, या फिर मान लो मल्टीप्लेयर खेलना चाहते हैं, तो हम कीज असाइन कर सकते हैं ना। 2 जने खेलेंगे एक ही कीबोर्ड में, तो कुछ कीज एक बंदे की हो जाएंगी, कुछ कीज एक बंदे की हो जाएंगी, तो वहाँ पर एक साथ काफ़ी सारी कीज दबाई जाएंगी। तो वहाँ पर अगर एंटी घोस्टिंग नहीं है तो जो कीबोर्ड है वो कन्फ्यूज हो जाएगा और वो इनपुट नहीं देता। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, आप सारी कीज दबाएंगे, सारी कीज रजिस्टर होंगी। तो ये ऑल की एंटी घोस्टिंग है, यानी कि सारी की एक साथ भी दबाई जाएंगी तो सारी की सारी कीज के अंदर रजिस्टर होने वाली हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, बाकी डिटेल्स हैं। प्लस मैं आपको बता दूं, ये फुल साइज कीबोर्ड नहीं है, यहाँ पर आपका नमपैड नहीं मिलता है। तो यहाँ पर 10 कीलेस बोलते हैं इसे, कि इसके अंदर नमपैड नहीं है, नमपैड के इधर वाला हिस्सा है सारा, ठीक है। तो इसे ओपन करता हूँ, फिर आपको थोड़ा पीछे से और दिखा दूँ मैं आपको इसका, ठीक है। यहाँ पर और भी इसके स्पेसिफिकेशंस हैं, मॉडल हो गया और मतलब बाकी डिटेल्स हो गई सारी, ब्लेडेड केबल, खैर वो सब तो हम अंदर देख लेंगे। ओपन कर लेता हूँ मैं इसे। तो यहाँ पर कॉस्मिक बाइट की एक यूज़र मैनुअल है, जिसमें एक पेपर है बस ये, और कुछ नहीं है। इसके पीछे थोड़ी स्पेसिफिकेशन लिखी है, नहीं एक सेकेंड है, थोड़ा सा है, ठीक है। इसका सॉफ्टवेयर डाउनलोड के लिए बताया इन्होंने। सॉफ्टवेयर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि सॉफ्टवेयर इजीली मिलता नहीं है, मतलब मिल जाएगा पर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। तो आपको ईजी आपके कन्वीनियंस के लिए यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसे निकाल लेते हैं और इसके अंदर आपको और कुछ नहीं मिलता है, बस यही है। तो इसे हम साइड में रखते हैं अपनी परंपरा को निभाते हुए, इसे भी। तो ये है हमारा कुछ कीबोर्ड इस तरीके का, और इसका वेट सच में ये एक इतना छोटा साइज़ का कीबोर्ड होने के हिसाब से बहुत ज़्यादा भारी है। मेरे पास एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, मेरा फर्स्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है ये। तो मेरे पास एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड भी है जो कि हद से ज़्यादा लाइट है, मतलब, ठीक है। फुल साइज़ कीबोर्ड है, पर ये इसकी की पूरी बिल्ड मेटल की है, ठीक है। ये प्लास्टिक है, पर इसके अंदर वाला पार्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये ना, ये सरफेस दिखाई दे रही है, ये सरफेस पूरी मेटल के अंदर की, यानी कि पूरी मेटल बिल्ड है। कीज तो ऑब्वियसली प्लास्टिक की हैं, और ये पीछे का कवर प्लास्टिक का, बाकी सब अंदर का सारा माल मसाला
मतलब हैवी करने के लिए इसे एक मेटल का है ये। बाकी आप देख सकते हैं ये इसकी ब्रेडेड केबल है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की ब्रेडेड केबल है। इसके साथ साथ यहाँ पर ये काफ़ी मोटी भी है, तो मतलब आपका जो केबल है उसकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा है। कीबोर्ड जाएगा, केबल कहीं नहीं जाएगी। इसके अलावा अगर हम पीछे की साइड देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फीट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा आपको इसको एंगल नहीं देंगे, पर हाँ फिर भी आपको इंक्रीज मिल जाएगा इसके अंदर आपको, जो आप देख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉस्मिक बाइट ग्लो कर रहा है, ग्लो नहीं कर रहा है, इसे रिफ्लेक्ट कर रहा है मेरी लाइट की वजह से, ठीक है। कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग है और जैसे मैंने आपको बताया फुल साइज कीबोर्ड नहीं है ये, यहाँ पर 10 की लेस है। इसके अलावा मुझे पता आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, इसके ब्लू स्विच की आवाज़ सुनने का। तो जैसे कि आपने सुना है यहाँ पर ब्लू स्विच की आवाज़ कुछ इस तरीके की है। अभी मैं नहीं बोलूँगा कि ये बिल्कुल परफेक्ट आवाज़ है ब्लू स्विच की, ऐसी होती है क्योंकि यहाँ पर जो सबसे अच्छी कंपनी जो मानी जाती है गेमिंग में ब्लू स्विच मतलब स्विच में जो मानी जाती है वो यहाँ पर चेरी है। तो चेरी के स्विच ऑब्वियसली नहीं है, बजट कीबोर्ड है, बट इसके अंदर आपको ब्रांड मिलती है, उसका नाम मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसका नाम है OUTEMU करके है यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो ब्रांड है ये काफ़ी अच्छी ब्रांड है क्योंकि इसके जो स्विच आते हैं वो लगभग आपका 3-4 हज़ार की जो कैटेगरी होती है कीबोर्ड्स की, गेमिंग कीबोर्ड्स की, उसके अंदर भी यही सेम स्विच यूज़ किए जाते हैं, मतलब ये भी किए जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल बेसिक नहीं है, ये आपको मिड में बोल सकते हैं। तो मिड वाली जो आपकी रेंज है स्विचेज़ की वो आपको यहाँ पर बिल्कुल स्टार्टिंग रेंज बोल लीजिए 2000, क्योंकि और कोई ऐसा कीबोर्ड नहीं है मार्केट में जहाँ तक मेरी नॉलेज नहीं है जो इस कंपनी के स्विच यूज़ करती हो, प्लस यहाँ पर फुल RGB आपको प्रोवाइड करती हो। तो यहाँ पर अकेला कीबोर्ड बन जाता है उसमें। और अगर RGB की बात करें तो आप लोग RGB भी देखना चाह रहे हो किस तरीके की है, तो आप लोग अंधेरे में अच्छे तरीके से एकदम पहले तो इसके शॉर्ट्स देखिए और उसके बाद मैं आपको इसके सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा कि इसका सॉफ्टवेयर किस तरीके से काम करता है। तो जैसे ही सॉफ्टवेयर ऑन होता है आपको एक अजीब सी साउंड सुनाई देती है, इसको आप बंद कर सकते हैं, प्लस आप कहीं क्लिक करेंगे तो भी साउंड होगी, तो इसे आप इस तरीके से बंद कर सकते हैं। और उसके बाद आपको कलर वाले ऑप्शन में बहुत सारे यहाँ पर कलर मिल जाएंगे, आपको सेटिंग्स मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं अभी जो इफेक्ट यहाँ पर अप्लाई हुआ है उसी तरीके से हमारा डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है कि ब्लिंक कर रही है सारी लाइट्स जो है, सारी कीज। इस तरीके से यहाँ पर आपको 11 इफेक्ट मिलते हैं, आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। आप जो भी चूज़ करेंगे उसके बाद उसे अप्लाई कर दीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं उसी तरीके का आपका कीबोर्ड हो गया है। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी कूल लग रहा है और आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं जो भी आपको कलर चाहिए। यहाँ पर बहुत सारे कलर हैं, मतलब जो भी आपको चाहिए इसके अंदर 16 मिलियन जो कलर होते हैं, तो उसमें से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं और उसको अप्लाई कर सकते हैं, मतलब सॉफ्टवेयर के थ्रू। या फिर आपको कोई पर्टिकुलर आपका इफेक्ट चाहिए तो आप उस इफेक्ट को भी चूज़ कर सकते हैं, चाहे वो ब्रीदिंग इफेक्ट हो या फिर वेव हो, उसमें बहुत सारे मतलब 11 है टोटल। तो आप उसको चूज़ करके फिर उसका कलर चूज़ करके फिर उसे अप्लाई कर सकते हैं। तो उस तरीके से आपका ये देखो ये ब्रीदिंग वाला है तो ये ब्रीथ करने लगेगा, तो इस तरीके से आप उसे भी चूज़ कर सकते हैं। बाकी आप चाहें तो और भी इसके अंदर जो भी इफेक्ट्स हैं सबको ट्राई करके देख सकते हैं, जिससे कि आपको पता चले आपको कौन सा यूज़ करना है। प्लस ये आप कीबोर्ड की कीज से भी कर सकते हैं डायरेक्टली, आपको ऐसा सॉफ्टवेयर में जाकर करने की जरूरत नहीं है, वो तो स्पेसिफिक कुछ करना है उसके लिए, वरना आप लोग कीबोर्ड की हेल्प से भी बहुत ईजिली कर सकते हैं, बहुत आसान है। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पर सॉफ्टवेयर है, इस तरीके के यहाँ पर RGB है। और अगर आप चाह रहे हैं कि मैं इसका एक स्विच भी निकाल लूँ, मतलब की निकाल लूँ, स्विच तो निकालूंगा, तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ये की निकाली है, ठीक है। ये रिमूवेबल है तो यहाँ पर आप लोग चेंज भी कर पाएंगे। मतलब अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई और कीज़ लगानी है इसके अंदर, क्योंकि आप कीज़ चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, की कैप्स को चेंज कर सकते हैं। तो इसका जो की कैप है कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अंदर से कुछ इस तरीके का है, ये बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, काफ़ी ठीक है। और इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्लू स्विच है ये, ठीक है। तो इस तरीके का है ये। अब अगर हम बात करें यहाँ पर कुछ चीज़ों की जो मिसिंग है, तो यहाँ पर की पुलर, मतलब जो की कैप पुलर होता है इसे ऐसे पकड़ खींच सकते हैं, वो नहीं है। प्लस यहाँ पर जो इसका स्विच पुलर होता है वो भी नहीं है इसके अंदर। तो मतलब बेसिक सी चीज़ है वो नहीं है, पर फिर भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और मैं सच बताऊँ मैंने सिर्फ एक ही बार यूज़ किया था, ये मेरा फ्रेंड है उसके घर पे है, मतलब उसने खरीदा, वो काफ़ी पहले से यूज़ कर रहा है वो, और उसका काफ़ी टाइम से बिल्कुल बढ़िया चल रहा है। तो मैंने बस उससे मैंने सिंपली ऐसे यूज़ करा और मैं एकदम से मतलब मुझे प्यार हो गया। मैंने कहा मुझे तो यही चाहिए अब, क्योंकि मेरे पास जो कीबोर्ड है मेम्ब्रेन कीबोर्ड है वो, और उसमें RGB भी नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा कीबोर्ड है वो, डेल का जो आता है। तो अभी मैं सोचा टाइम आ गया था कि उसे चेंज किया जाए और एक अच्छा सा
स्टार्टिंग वाला ही एक गेमिंग कीबोर्ड लेना है। और अगर बात करें गेमिंग कीबोर्ड की तो देखिए, अगर आप लोग 20,000 कीबोर्ड लेंगे, गेमिंग कीबोर्ड लेंगे और ये लेंगे तो दोनों में कोई अंतर नहीं आएगा, आपके खेलने में कोई अंतर नहीं आएगा, वो तो आपकी खुद की स्किल्स हैं, आप जैसा खेलेंगे वैसे आपको परफॉर्मेंस मिलेगी। बाकी ये सेटिस्फाइंग सी चीज़ मिल सकती है। कुछ लोग इससे इरिटेट भी हो सकते हैं, अगर आप किसी अपने फ्रेंड वगैरह के साथ रहते हैं या फैमिली में आपका पीसी है तो मतलब कुछ लोग इससे परेशान हो सकते हैं, वरना बाकी सबको पसंद नहीं आएगा, मेरे जैसे लोगों को पसंद आएगा। तो ये था कुछ कॉस्मिक बाइट का यहाँ पर कीबोर्ड CBGK16। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की तो यहाँ पर मुझे ये लगभग 2,000 का ही पड़ा है। और मैंने बताया जैसे आपको मुझे काफ़ी टाइम हो गया खरीदे हुए, तो इसका जो भी लेटेस्ट प्राइस है, जो उसका बेस्ट बाय लिंक है, वो आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, खरीदना हो खरीद सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। तो बस इस वीडियो में इतने, वीडियो देखने का धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।